हाय फ्रेंड, मेरा चैनल यूट्यूब हेल्थ केयर में आप सबका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं एस्कोरिल एलएस जूनियर सिरप के बारे में। एस्कोरिल एलएस जूनियर सिरप किस काम के लिए आता है? एस्कोरिल एलएस जूनियर सिरप जो है खांसी के लिए आता है और यह सिर्फ बच्चे के लिए आता है। अगर आपको बच्चे को खांसी आ रहा है तो आप एलएक्स जूनियर सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल करते हैं, आपका इस बच्चे को जो खांसी है जड़ से खत्म हो जाएगा। अगर आपका बच्चे को खांसी है, आप बहुत सारी दवाई पिला चुके हैं, आपका बच्चे का जो खांसी है जड़ से नहीं जा रहा है, तो आप यह एक बार एस्कोरिल एलएस जूनियर का इस्तेमाल कीजिए। इसका इस्तेमाल करते हैं, आपका बच्चे को जो खांसी है जड़ से खत्म हो जाएगा। अगर आपका बच्चे को खांसी है तो उसके लिए एस्कोरिल एलएस जूनियर सिरप सबसे अच्छी सिरप होती है। और यह सिरप को पिलाने की बात करें तो यह सिरप को आप एक बार डॉक्टर की सलाह से बच्चे को पिला सकते हैं। और यह दवाई का जो नुकसान है बहुत कम होता है और यह दवाई आपको हर जगह मिल जाएगा, यानी आप कहीं भी हैं तो यह दवाई को मेडिकल से ले सकते हैं और यह दवाई आपको कहीं भी मिल जाएगी, यानी आप भारत में किसी कोने में हैं, किसी मेडिकल में जाके ले सकते हैं। अगर मेरा वीडियो आप सबको पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे।